अबे कहाँ हाथ डाल रहा है? वो सब्जी का बास्केट है, अंडे ऊपर रखे हैं। अबे छोटू गेट खुला रह गया, गेट तो बंद कर, मेरी गैस निकल रही है। पीछे मत देख, फ्रिज की आगे से निकलती है। अरे अभी रखी थी यार, ठंडी नहीं हुई होगी। ओ भाभी, जमा दी आइसक्रीम? अरे अंदर टिंडे की सब्जी रखी है 20 दिन से, उसको भी निकाल लो कोई। घर में चश्मा क्यों लगा रखा है? फ्रिज हो ना, आई एम कूल। फ्लक्चुएशन फ्लक्चुएशन फ्लक्चुएशन, मेरा वायर निकालो, मेरा वायर निकालो, अबे मेरा वायर निकालो, फ्लक्चुएशन हो रही है। अबे कटा हुआ प्याज कौन रखता है फ्रिज में? मेरी बदबू से हालत खराब हो रही है। ये आपका चिंटू हमारा बल्ब फ्यूज करेगा। खोल रहा है, बंद कर रहा है, खोल रहा है, बंद कर रहा है, खोल रहा है, बंद कर। आटा, चीनी, दाल, बेसन सब तो रख ही दिया है। एक काम करो ना, एक रात तुम भी काट लो अंदर।